ધણા પ્રદર્શન કરાઈ રહ્યા છે ત્યારે રવિવારે સુરતના શાહીનબાગમાં ધણા પ્રદર્શન કરનાર મહિલાઓના ઉત્સાહ વધારવા માટે મેગા રક્તદાન કેમ્પનું આયોજન કરાયું હતું જેમાં મોટી સંખ્યામાં લોકોએ રક્તદાન કર્યું હતું અને સીએ એનઆરસી નો વિરોધ કર્યો હતો

और मैं जूनागढ़ तरफ जेतपुर है वहाँ से आई हूँ वहाँ की रॉयल फैमिली जो बाबी ख़ानदान था मैं उसी से रिश्तेदारी रखती हूँ और समाज में काम करती हूँ हालांकि मैं माइनॉरिटी बोर्ड को मैंने कॉरपोरेशन बनाया था और उसमें भी मैंने बहुत से लोगों को बहुत सी सुविधाएं मिले सहाय मिले लोने मिले ये सब कारोबार मैंने साढ़े तीन चार साल तक किया था और बरसों पहले मैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेता हुआ करती थी लेकिन मैंने उनका साथ छोड़ा और 22 साल हो गए मैं कांग्रेस में आई लेकिन आज मैं जो मखलूक की यानी लोगों की तकलीफें देखती हूँ तो मुझे लगता है कि सियासत से कहीं ऊपर उठ करके आज हमें हिंदुस्तान के जो सवालत हैं हिंदुस्तान की मुश्किल हैं जो हमारे समाज में है जैसे कि आज हमारी मुस्लिम बहनें जो हैं जो मुस्लिम बहनें दिल्ली में यहाँ पर जिस ढंग से और जिस होश के साथ में और बड़े ज़बरदस्त ज़ोर से एन और सी, और सी का विरोध कर रहे हैं ये हकीकत में सच है मैंने बहुत सी बातें सिर्फ पढ़ी है नहीं हैं मैंने एहसास भी किया है कि आठ सौ साल तक मुसलमानों ने राज किया डंडाबाजी की होती तो एक ना हिंदू बचता बड़ी शराफत से राज किया और जो कुछ भी छोड़कर गए हिंदुस्तान की सरजमी पे छोड़कर गए हम जब नमाज पढ़ते हैं तो हम हम यहाँ पर सर टिकाते हैं और मरने के बाद कब्र में दफन होते हैं एक हिंदू जब गुजर जाता है तो उसकी तो नदियों में बहा दिया जाता है यानी कि उसकी राह को बहा दी जाती है हमारा रिश्ता तो बाद मरने के भी इस सरजमी से रहता है और हमारे नबी ने कहा है कि जिस वतन में पैदा हुए उसे ईमानदारी से और वफ़ादारी से निभाइए हम निभा रहे हैं लेकिन हुक्मरान सियासत के लोग वो वो सब कुछ भूल चुके हैं बाबा साहब आम्बेडकर का आमुख देखिए संविधान देखिए एक एक प्यार और मोहब्बत का संदेश देखिए हिंदू मुसलमान की एकता की बात देखिए ये सारी की सारी बातें हम लोगों को लग रही हैं कि ये आर के लोगों ने और ये हिंदूवादी कट्टरवादियों ने उसे बदनाम और बुरा कर रखा है एक हिंदू की फैक्ट्री में मुसलमान काम करेंगे बड़े प्यार से मुसलमान की फैक्ट्री में अगर हिंदू करता है तो बड़े प्यार से हम लोग ईद और दिवाली साथ में मनाते आए हैं और मैं तो ऐसी स्कूल में प्रिंसिपल थी कि तीन हज़ार बच्चे पढ़ती थी लेकिन उसके अंदर मुसलमान के दसी थे एक भी टाप में मुस्लिम नहीं था कभी ना झगड़ा हुआ ना बहस हुई लेकिन जब से गुजरात में और हिंदुस्तान में इनकी सरकारें आई हैं तबाही के सिवा में कुछ नहीं दिखता बेरोजगारी कितनी बढ़ गई है चार चार करोड़ को रोजगारी देंगे अभी एक करोड़ की दे नहीं पाए यहाँ तक कि शिक्षित बेरोजगार दस करोड़ से ज़्यादा हिंदुस्तान में बढ़ चुके हैं अर्थतंत्र कमज़ोर हो चुका है याद रखिए मेरे भाइयों बांग्लादेश गरीब कहते थे बांग्लादेश का रुपया आज इतना कमज़ोर है कि हमारा सबसे ऊंचे था आज हमारा बांग्लादेश से भी नीचे गिरावट पे आ गया है उनको ये बातें नहीं सोचनी है उनको सी ए और एनआरसी के लाकर कर के सब पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं ये गलत बात है इसीलिए हमारी बहनों ने एक तीन चार बहनों ने काम शुरू किया और एक बड़ा सा समझो के नजमा पर पैदा हो गया बहुत ही अच्छा इसलिए मुझे याद आता है हम तो चले थे अकेले जानीब लोग आते गए कारवा बनता गया कितना ज़बरदस्त कारवा है और मैं मुबारकबाद ही देती हूँ उन लोगों को कि जिन्होंने इनको साथ दिया है साकार दिया है और पत्रकारों को भी देती हूँ कि सब बात को बताने में ज़रा भी पीछे हट ना करें जिस तरह से रविश कुमार अच्छी तरह से बोलते हैं अभिषेक अच्छी तरह से बोल रहे हैं बहुत से लोग बोल रहे हैं जिंदा दिल्ली से बोल रहे हैं और जावेद अख्तर भी बोल रहे हैं इसी तरह से आप बोलिए तो कुछ तो होगा कुछ तो बदलाव आएगा ज़रूर आएगा जय हिंद સુરતના સાયનબાગમાં છેલ્લા પંદર દિવસથી મહિલાઓ ધરણા પ્રદર્શન કરી રહી હોય જેને લઈને મહિલાઓનો ઉત્સાહ વધારવા તેની પડખ્યા રહેવાની સાથે સંવિધાન સુરક્ષા સમિતિ દ્વારા રક્તદાન કેમ્પનું રવિવારના રોજ આયોજન કરાયું જેમાં મોટી સંખ્યામાં સુરતીઓ જેમાં દરેક ધર્મ સમાજના લોકોએ જોડાઈને રક્તદાન કરી સરકારના આ તકલાદી નિર્ણયનો વિરોધ કર્યો હતો મેરા નામ એડવોકેટ ફિરોજ ખાને ઓમનગર લિંબાયત વિસ્તારે एनआरसी और सी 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 डबल ए के विरोध में अभी, अभी तक 200 सौ बोटल एकत्रित हो गई है और हम उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर 250-300 जैसी बोटल एकत्रित हो जाएगी लोगों को क्या कहना चाहोगे अभी छे 14 दिन से यहाँ पर महिलाएं धरने पर बैठी है एनआरसी और सी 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 डबल ए के विरोध में और लोगों को यही मैसेज देना चाहते हम लोग कि जो सरकार ने जो कायदा लाया है जो काला कायदा लाया है जो बंधारण के विरुद्ध में है जो बंधारण का भंग कर रहा है वो कायदे के आ, सामने लड़ना है और सरकार को आ, सरकार के आ, बात करे और सरकार ये कायदा वापस ले वहाँ तक लड़ाई चालू रखनी है अरशद हुसैन नाम है मेरा संविधान सुरक्षा समिति सूरत का मैं सन्वीनर हूँ यहाँ पर आज हमने शाहीन बाग ओमनगर सूरत में ब्लड डोनेशन का कार्यक्रम रखा है कितनी मोटर लगे अभी अंदाजन 150 सौ पचास एकत्रित हो चुकी हैं हमारा 500 सौ के करीब का टारगेट है देखिए पाँच छः बजे तक का टाइम है हमें उम्मीद है कि टारगेट हमारा पूरा हो जाएगा लोगों को एक के बारे में क्या कहना देखिए पूरे देश भर में दो से ज़्यादा शहरों में शाहीन बाग शुरू है शाहीन बाग असल में अम्बेडकर विचारधारा संविधान को बचाने की विचारधारा है आज सी डबल एन के विरुद्ध जो पूरे देश भर में कायदा लागू किया गया है पूरे देश में शाहीन बाग शुरू हुआ है हम यहाँ पर खून दे के बताना चाह रहे हैं कि दिल्ली में तो एक ख़ास विचारधारा के लोग गोली चलाने आ गए थे लेकिन हमने जिस तरह हमारे पुरखों ने पीछे भी अपना खून दिया है देश को आज़ाद कराने के लिए आज देश को बचाने के लिए भी हम अपना खून देने को तैयार हैं और इससे ज़रूरतमंद जो लोग हैं जिनको खून की कमी होती है ब्लड बैंक में हम अपना खून जमा कराए सुरતના साइनबाग में सीएए एनआरसी ने एनपीआर ने विरोध में चली रहा धरना प्रदर्शन ने विद सामाजिकाने धार्मिक संस्थाएं पण साथ आपी सरकार द्वारा वेला में अवेलेता के सीएए कायदो रद्द करी एनआरसी ने एनपीआर ने मौके कोरा अपनी मांग करो माभी होती अजर कुर्सी से साथे प्रकाशवाड़ा जी20 बनी न्यूज़